आप फूड पाउच, फार्मा ब्लिस्टर पैक या लिक्विड फिल्ड बॉटल की सीलिंग चेक करना चाहते हैं, तो वैक्यूम लीक टेस्टर HMI मॉडल विद प्रिंटर फ्रॉम लैब्जिनिक्स इंडस्ट्रीज एक परफेक्ट सोल्यूशन है। सैंपल को ट्रांसपेरेंट वैक्यूम चेंबर के अंदर रखिए। HMI टच स्क्रीन पर वैक्यूम लेवल और टेस्ट टाइम सेट कीजिए। टेस्ट स्टार्ट करते ही चेंबर में वैक्यूम क्रिएट होता है। अगर जूस पाउच, स्नैक पैकेट या मेडिसिन स्ट्रिप में माइक्रो लीक होगा, तो बबल्स क्लियरली दिखाई देंगे। टेस्ट कंप्लीट होने के बाद इनबिल्ट प्रिंटर इंस्टेंट रिपोर्ट जनरेट करता है, डेट, टाइम और टेस्ट पैरामीटर्स के साथ। लैब्जिनिक्स इंडस्ट्रीज प्राइवेट लिमिटेड इंश्योर्स रिलायबल क्वालिटी कंट्रोल फॉर योर प्रोडक्शन लाइन।